एक क्यूट सी बिल्ली गुलाबी फ्रॉक और लाल बो पहने बड़े मॉल में शॉपिंग करने जाती है। वो खुशी खुशी कपड़े, जूते और मेकअप का सामान खरीदती है। घर आकर वो शीशे के सामने बैठती है और मेकअप लगाने लगती है। पहले लिपस्टिक, फिर काजल, फिर पाउडर। अचानक बिल्ली छींक देती है। छी! पूरा मेकअप फैल जाता है। लिपस्टिक गाल पर, काजल आंखों के नीचे और पाउडर नाक पर चिपक जाता है। बिल्ली खुद को शीशे में देखकर जोर-जोर से हंसने लगती है। वो चेहरा धोती है और बोलती है, सादगी ही सबसे सुंदर है।